यार टैप में से पानी कैसे आएगा? चलो होटल चलते हैं, गर्म पानी आता है बहुत होते हैं। So finally on the way to Dhamlad Vipassana Center and it's just 1 kilometer from here. चारों तरफ पहाड़ी पहाड़ हैं, खुला खुला है सब। नो मतलब रोड्स तो हैं, कोई घर नहीं है, कोई बिल्डिंग्स नहीं, कुछ नहीं दिख रहा है मुझे दूर दूर तक। सिर्फ ये जो भी बोलते हैं इनको पेड़ वेड़ और पहाड़, मिट्टी वाले हैं, कुछ बर्फ वाले हैं। सो दूर दूर तक ऑल यू कैन सी इज द नेचर, बहुत बड़े बड़े पहाड़। और अब जाके फ़ोन सबमिट हो जाएगा। उसके बाद 10 दिन तक किसी से बात नहीं करनी है, किसी की तरफ देखना नहीं है, मोबाइल यूज़ नहीं करना है, और भी पता नहीं क्या क्या। हाँ, सबसे मेन 12 बजे के बाद खाना नहीं मिलेगा। 12 नून ऑलमोस्ट जिस टाइम हम दिन की पहली मील लेते हैं, यहाँ दिन की लास्ट मील है। एंड उसके बाद खाना नहीं खाना है पूरा दिन। आई डोंट नो नींद भी आएगी या नहीं आएगी। एंड कुछ दिन तो शायद बहुत मुश्किल रहने वाले हैं। थोड़ी सी हिम्मत, थोड़ा सा डर, थोड़ी सी टेंशन और थोड़ी सी एक्साइटमेंट के साथ हम निकल पड़े अपने विपश्यना सेंटर की ओर। ना कुछ बोलना, ना किसी की तरफ देखना, ना किसी से नज़रें मिलाना, और ना 5 बजे के बाद कुछ खाना। सोच के ही सब इतना मुश्किल लग रहा था, कैसे कर पाऊंगी ये सब। खैर, अपने ख्यालों का पिटारा लेकर मैं पहुंच गई थी अपनी मंजिल पर। वहां जाने के बाद देखा हर तरफ एकदम शांति। अब देखना है इस शांति में मैं अपने अंदर के शोर को शांत कर पाती हूँ या नहीं। This is going to be my room for the next 10 days. This is the room and this is the window. How do I need to survive here? See, this is the view from my room and दूर दूर तक सिर्फ पहाड़, धूप, सूरज, यही सब है। तो यहाँ पर मुझे रहना है नेक्स्ट 10 डेज के लिए। I hope this is going to be danger again for sure. To be honest, lots of mixed feelings, excitement है, सब कुछ है। कुछ भी इशू होता है, कुछ भी है, आप किसी से बात भी नहीं कर सकते हो अगले 10 दिन तक। और बाकी उस वक्त जाके पता लगेंगे क्या क्या है। I'm nervous, little nervous. Let's see कैसा जाता है। I'm going to share my experience and I'm so looking forward to it. And 10 दिन के बाद एक्सपीरियंस शेयर करेंगे। For now, I'm getting goosebumps सोच के ही कि 10 दिन तक I cannot talk to anyone, I cannot speak anything, I just need to be here. Hello everyone. So yeah, I completed my Vipassana course now. Not exactly completed, it's day 10 and I have received my phone for few minutes or I can say an hour. 1 घंटे के लिए फ़ोन मिला है। एंड सबसे पहले मैं चाहती थी कि मैं अपना रॉ अनफिल्टर्ड एक्सपीरियंस शेयर करूं कि कैसा रहा, कैसे थे ये 10 दिन। एंड जैसा कि मैंने कोर्स शुरू होने से पहले कहा था, आई स्टिल हैव मिक्स्ड फीलिंग्स। डर कुछ कम है, कॉन्फिडेंस थोड़ा ज़्यादा है, बट आई थिंक ओके, आई विल स्टार्ट एग्जैक्टली फ्रॉम डे 1. सो डे 1 इट वाज, जो जैसे मैंने बोला था, बहुत मिक्स्ड फीलिंग्स तो थी, लेकिन यहाँ तक बहुत ज़्यादा डर लग गया था मुझे। मतलब इट वाज लाइक आई वाज सो अफ्रेड कि मैं ये कोर्स पूरा कर पाऊँगी या नहीं। एंड इट हैपेंड एग्जैक्टली लाइक दैट। एक दिन 1 साल की तरह बीता एंड इतना डिफ़िकल्ट मैंने कभी नहीं सोचा था मेरे लिए कुछ भी होगा लाइफ में। मुझे हमेशा लगता था कि मैं कुछ भी कर सकती हूँ, सब इजी होता है, कि क्या ही हो जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा। बट 1 साल, मतलब वो जो एक दिन था वो जो 1 साल की तरह बीता।
इट टॉट मी सो मैनी थिंग्स एंड सेकेंड डे आई वाज लाइक कि बस अब मुझे यहाँ से जाना है। जैसे तैसे सेकेंड डे थर्ड डे बिताया, जो कि बहुत डिफ़िकल्ट था टू बी ऑनेस्ट, बहुत ज़्यादा क्योटिक, देयर वर लाइक थॉट्स ऑल अराउंड, बहुत सारा कुछ। एंड उसके बाद डे 4 तो आई थॉट कि आई एम बीइंग स्ट्रॉन्ग, बहुत अच्छा कर रही हूँ मैं, एंड आई एम अटेंडिंग ऑल द सेशंस, गोइंग ऑन टाइम, डूइंग एवरीथिंग, फॉलोइंग ऑल द रूल्स। बट यस, देन केम द रियलिटी। आई हैड a mental breakdown. I cried profusely and मैं सीधा गई टीचर के पास, इतना रोते हुए एंड मैंने सीधा बोला कि मुझे घर जाना है। She kept asking me one or the other questions, but मेरा एक ही जवाब, मुझे घर जाना है, मुझे घर जाना है, मुझे घर जाना है। और मैं रोती रही। But thanks to the teacher, उन्होंने मुझे कुछ क्वेश्चंस पूछे, समझाया, एंड शी मेड श्योर कि मैं बीच में छोड़ के घर ना जाऊँ एंड मैं ये कोर्स पूरा करूँ। एंड आई थिंक दैट वाज द राइट डिसीजन। आई थिंक बहुत सही गाइड किया उन्होंने मुझे। मतलब मैं ये नहीं कहूँगी उसके बाद की जर्नी ईजी थी, बट डे 5 अगेन 2 चीज़ें। एक तो ये कि 4 दिन आपने पूरे कर लिए हैं, आपके ऑलमोस्ट 50% जर्नी पूरी हो गई है, 50% बाकी है। प्लस जिस चीज़ के लिए आप इतने दूर आए हो, घर छोड़ के, घर से दूर, इतनी सारी चीज़ों का पालन कर रहे हो, तो वो आपको करनी चाहिए। तो 6th, 7th, 8th, 9th आई वुड से प्रिटी मच एक दिन नो डाउट पूरा 1 साल की तरह ही बीत रहा था, कैओस था उतना ही। बट डे बाय डे इट गॉट ईजियर, थोड़ी और शांति, थोड़ी और क्लियर, I would say clarity of mind. I think everyone should do it. और अगर आपको लगता है कि आपको ज़िंदगी जीने की कला नहीं आती, या फिर आपके मन में किसी के लिए भी थोड़ा भी द्वेष है, कोई जेलसी है, कोई भी बुरी भावना है, आई थिंक आपको एक बार तो ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि उसी से आप सीखते हो कि हाउ ह्यूमन माइंड इज़ फुल ऑफ लव एंड ग्रैटिट्यूड एंड जॉय। तो मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप ज़िंदगी में मिस कर देते हो अगर आप अपने अंदर झांक के नहीं देखते। तो हम यूजुअली बाहरी सब क्वेश्चंस के आंसर्स ढूंढते रहते हैं, जबकि दे लाई विद इन। तो जो क्वेश्चंस हमारे अंदर हैं, क्यों ना उन्हें ढूंढ लें इस एक ज़िंदगी में। तो आई वुड सजेस्ट विपश्यना फॉर एवरीवन। एंड अगर आपके कोई और डिटेल्ड क्वेश्चंस हैं तो डू लेट मी नो इन द कमेंट्स एंड आई विल बी हैप्पी टू शेयर माई जर्नी, और यू कैन DM मी एज वेल। थैंक यू। यहाँ सब कुछ बहुत सिंपल, शांत और खूबसूरत था कि एक बड़ा सा पहाड़ जिस पे सफ़ेद रंग से धम्मा लद्दा लिखा हुआ, ये एहसास दिला रहा था कि आप बाकी सब मोह माया छोड़ के एक अलग दुनिया में आ चुके हो। 3 मेडिटेशन हॉल सेशंस के लिए और 1 शून्य ग्रह एकांत में तपस्या करने के लिए, छोटे छोटे से वार्म कोजी आपके रूम्स रहने के लिए, एक तरफ मेल सेक्शन और एक तरफ फीमेल सेक्शन, एक किचन में 1 प्लेट, 1 कटोरी, 1 चम्मच और 1 ग्लास, परमानेंट सीट मेडिटेशन की और खाने की भी, सब कुछ फिक्स्ड, सब कुछ डिसिप्लिन्ड। आई तो बहुत सारे शोर के साथ थी, लेकिन जब बहुत शांति के साथ रही हूँ। एक दिन पहाड़ के जितना बड़ा था, पर हर दिन मुझे कुछ ना कुछ अच्छा सिखा रहा था। खुद को खुश रखना, दुनिया से उम्मीदें ना रखना, बिना मतलब के सबसे प्यार करना और अपने अंदर के डर से बिल्कुल ना डरना। कुछ रास्ते तुम्हें खुद को खुद से मिलाने के लिए आते हैं, तुम्हें किसी की ज़रूरत नहीं है, अपने आप में पूरे हो तुम, ये सिखाने के लिए आते हैं। खुश रहो और रहने दो, थोड़ा तुम जियो और थोड़ा हमें जीने दो। I don't have words right now. Mixed feelings, little emotional, and more like I'm leaving something behind. What are you And taking? more like I achieved, or I'd say I got a lot of things which I'm taking as a treasure from here. एक मंजिल से निकलकर दूसरी मंजिल तक जाते जाते मैंने एक और बात सीखी।
कि हर बात बोल कर बताई जाए ये ज़रूरी नहीं होता। कभी कभी बिना बोले भी बहुत कुछ सिखाया, बताया और समझाया जा सकता है। जैसे हमारा ये नन्हा दोस्त, बिना अपने किसी फ़ायदे के, बस ऐसे ही हमसे अपना प्यार जताने आ गया। कुछ मंजिलें, कुछ रास्ते और कुछ लोग हमारे ज़िंदगी में बार बार अपनी जगह बना लेते हैं, सिर्फ अपने अच्छे बिहेवियर और अपनेपन का एहसास दिलाकर। जैसे कि ये होटल जहाँ हम वापस आए। तो यानी छोटी छोटी चीज़ें बड़े फ़ायदे भी करा सकती हैं, और दोस्ती का बढ़ाया हुआ हाथ सारे ज़िंदगी का साथ निभा सकता है। तो आप लोगों से बात करते करते मुझे पता ही नहीं चला कब मैं विपश्यना के उस 4 दीवारी वाले कमरे से निकलकर इस आलीशान होटल में पहुंच गई। इसलिए तो मुझे आप लोगों से बात करना बहुत अच्छा लगता है। चलिए, ये सफ़र तो हुआ पूरा। अब ज़िंदगी की गाड़ी का अगला पड़ाव कौन सा होगा देखते हैं आने वाली वीडियोस में। तो कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको क्या लगता है, अब ये गाड़ी नेक्स्ट कहाँ रुकने वाली है।